सभी दोस्तों को प्यारा भरा जय भीम। आप लोगों के बीच में एक गीत लेकर आया हूँ बहन मायावती जी की शान में। जब साहब कांशीराम साहब 2006 में छोड़ करके बहन जी को अकेला गए थे, तब एक गीत सम्मानित देवी दीन आसू जी ने लिखा था। वो गीत मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ। छोड़ के चले गए मझधार में माया बहना खां, छोड़ के चले गए मझधार में। आए थे साहब जब से खिली फुलवारी, आए थे साहब जब से खिली फुलवारी। दलितों के मसीहा बन करी रखवारी, हाँ दलितों के मसीहा बन करी रखवारी। बहुजन के हितैषी पालनहार, बहुजन के हितैषी पालनहार। माया बहना खां छोड़ के चले गए मझधार में, हो छोड़ के चले गए मझधार में। माया बहना खां छोड़ के चले गए मझधार में। मिसाने की खातिर जीवन अर्पण किया है, मिसाने की खातिर जीवन अर्पण किया है। छोड़ो परिवार, छोड़ो परिवार तन धन बहुजन को दिया है। छोड़ो परिवार तन धन बहुजन को दिया है। दलितों की नैया, दलितों की नैया खेवनहार। माया बहना खां छोड़ के चले गए मझधार में, हो साहब के रह गए जो सपने अधूरे, साहब के रह गए जो सपने अधूरे। मेरे दलित मिलकर कर ले न पूरे, मेरे दलित मिलकर कर ले न पूरे। छोड़ के चले गए बेसंसार में माया बहना खां, छोड़ के चले गए मझधार में। बहना अकेली नैया भूले न जइयो, बहना अकेली नैया भूले न जइयो। मिले कर सबई भैया लाज बचइयो, मिले कर सबई भैया लाज बचइयो। कह रहे हैं अब ना आंसू डार, कह रहे हैं अब ना आंसू डार। माया बहना खां छोड़ के चले गए मझधार में, हो छोड़ के चले गए बेमझधार में। माया बहना खां छोड़ के चले गए मझधार में। जय भीम, जय भारत, जय बहुजन समाज। बहन कुमारी मायावती जी जिंदाबाद। कांशीराम साहब अमर रहे। मिशन 2019 बदलो चौकीदार लाओ बसपा की सरकार। जय भीम।